أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد آج کی اس نشست میں صبح شام کی دعاؤں میں سے ایک دعا اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة بقیہ دعا کا ذکر آگے کروں گا انشاءاللہ. یہ بھی صبح شام کی پڑھی جانے والی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے. اس دعا کو جن ائمہ اکرام نے اپنی احادیث کی کتابوں میں لے کر آئے ہیں وہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی السنن کی کتاب الادب میں اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنے السنن کی کتاب الدعاء میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں. ایک تابعی ہیں, کبار تابعین میں سے ہیں, ابو راشد الحمصی الشامی رحمہ اللہ, یہ کبار تابعین میں سے ہیں. ابو راشد القبری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما کے پاس آیا اور آ کر کے کہا حدثنا مما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کبار تابعین میں سے ہیں. صحابی رسول عبداللہ بن عمر بن عاص کے پاس آیا اور آ کر کے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث آپ نے سنی ہیں مجھے بھی وہ حدیث سنائی کچھ ان احادیث میں سے. تو کہتے ہیں کہ فَأَلْقَى إِلَيَّ صَحِيفَةً. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث لکھا کرتے تھے, بلکہ سب سے زیادہ احادیث لکھا کرنے والے صحابی ہیں. ان کے پاس ایک صحیفہ تھا, اٹھا کر کے پیش کر دیا, دیکھو هَذَا مَا كَتَبَ لِي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ احادیث ہیں جو رسول اللہ نے مجھے لکھوایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں اس کو کھول کر کے دیکھنے لگا, میں یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہیں جو ان کو لکھوائی گئی ہیں. اس میں مجھے ایک وہ حدیث بھی ملی جس میں لکھا ہوا تھا کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اے اللہ کے رسول علمنی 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 یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مجھے ایک دعا سکھائی اقول بہ فیما اصبحت وفیما امسیت, میری صبح شام جب ہوتی ہے زندگی میں تو میں اس کو پڑھا کروں صبح میں اور شام میں, مجھے ایسی کوئی دعا سکھائیے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یا ابا بکر قل, آپ اس دعا کو پڑھو صبح کو اور شام کو, کہ اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ لا الہ الا انت رب کل شیئن و ملیکہ و اعوذ بک من شر نفسی و من شر الشیطان و شرکہ و ان اقترف علی نفسی سوءا او اجرہ الی مسلم. یہ پوری دعا سکھائی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. کتنی جامع دعا ہے دیکھیں, اور ہماری زندگی کی ضرورتوں کو پوری کرنے والی دعا ہے کہ اب اللہ تعالیٰ سے کہیں اللہم فاطر السماوات والارض, اے اللہ اے آسمان و زمین کو پیدا کرنے والے, فاطر فاطر السماوات والارض مطلب کیا ہے, زمین و آسمان پہلے نہیں تھے نا, نہ اس کا ماڈل تھا, نہ پہلے سے کوئی اس کی تصویر تھی, کوئی چیز تھی نہیں. اللہ نے آسمان کو یوں ہی پیدا فرمایا, ایک نئی مخلوق کو
जिसकी मिसाल नहीं पहले। आसमान की तरह पहले कोई चीज थी नहीं, अल्लाह ने एक नई मखलूक को वजूद में लाया, आसमान को, जमीनों को। यानी ये आसमान और जमीन और उसके दरमियान की सारी चीजें अल्लाह तूने खलक की हैं, इनका वजूद ही नहीं था। अल्लाहुम्मा फातिर अस्समावात वल अर्ज़, अल्लाह की तारीफ देखिए किस अंदाज में है। आलिमुल गैब वश्शहादा, आलिमुल गैब वश्शहादा, अल्लाह ताला से कोई चीज मख्फी नहीं है, अल्लाह सुभान व तआला से कोई चीज छुपी हुई नहीं। ला इलाहा इल्ला अंत रब्ब कुल्ल शैइन व मलीका, कि अल्लाह तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, कायनात की हर चीज का पालने वाला रब तू ही है, तू ही मालिक है, सब तेरी मिल्कियत में है। देखिए यहां तक जो अल्फाज हैं, कलिमात हैं, ये अल्लाह की तारीफ है, ये नबवी तरीका है, ये अल्लाह ताला को पसंद है। जब हम दुआ करते हैं तो पहले अल्लाह की तारीफ, बाद में अपनी हाजत रखना। हाथ उठाने के साथ ही जो हम अपनी हाजतें रख देते हैं गलत है, पहले अल्लाह की तारीफ होनी चाहिए, और अल्लाह की तारीफ होती रहनी चाहिए मुख्तलिफ अल्फाज में, फिर जाकर के अपनी हाजत। आप कुरान में जितनी भी दुआएं उठा लीजिए, रब्बना रब्बना अल्लाहुम्मा, पहले अल्लाह की तारीफ, फिर आप अपनी ज़रूरत पूरी रखें। हम अपनी ज़रूरत पहले रख दें, अल्लाह की तारीफ ही ना हो, ये अच्छी बात नहीं है। तशहुद में बैठते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, पहले अल्लाह की तारीफ फिर दुआ, तो अल्लाह सुबहान व तआला की तारीफ होनी चाहिए। अब देखिए अहले इल्म कहते हैं, कुल औऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औऊज़ु बिरब्बिन नास, बंदा अपने लिए दुआ करता है, लेकिन उससे पहले कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, अल्लाह की तारीफ, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, सब अल्लाह की तारीफ, बाद में दुआ, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो दुआ में पहले अल्लाह की खूब तारीफ होनी चाहिए, अल्लाहुम्मा फातिर अस्समावाति वल अर्ज, आगाज से लेकर के इंतहा तक सब अल्लाह सुबहान व तआला की तख्लीक है, सब अल्लाह ने खलक किया है, क्या कुछ दरमियान में होगा सब अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से है। तुम अल्लाह ताला से अपनी हाजत रख रहे हैं तो अल्लाह सुबहान व तआला का तआरुफ भी उस कदर अजीम अंदाज में, अल्लाहुम्मा फातिर अस्समावाति वल अर्ज, आलिमुल गैब वश्शहादा, उस जात से हम सवाल करने जा रहे हैं जो जात के सब चीजों से वाकिफ है, क्या जाहिर क्या बातिन, अल गैब अश्शहादा, जो चीज दिखने में आती है जो चीज दिखने में नहीं आती है, वो मेरे और आपके लिए, रब्बुल आलमीन के लिए क्या मामला है। अला यअलमु मन खलक, अल्लाह ने अपने, अल्लाह ने पैदा किया है पूरी कायनात को, क्या वो नहीं जानता अपनी कायनात से मुतालिक, वहु लतीफ अल खबीर, लतीफ है, बारीक से बारीक बातों से भी वाकिफ है रब्बुल आलमीन। तो ये अल्लाह सुबहान व तआला की पहले तारीफ, ला इलाहा इल्ला अंत रब्ब कुल्ली शैइन व मलीका। अब उसके बाद आप अपनी हाजत रख रहे हैं। हाजत क्या है? अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी, कि अल्लाह मेरे नफ्स में, बहैसियत बशर मेरे कल्ब में जो ख्यालात आते हैं, मैं जो सोचता हूं, मेरे हाथ पैर से, मेरी जुबान से, मेरी आंख से, जो भी शर हो किसी तरह का भी, अल्लाह तो उससे मुझे बचाए रख, उससे मेरी हिफाजत फरमा। वकीनी शर्रमा कज़ैत, दुआए क़ुनूत में पढ़ते हैं ना, यानी मेरी जो तकदीर तूने लिखी है उसमें मेरे नफ्स से मुताल्लिक कोई शर हो तो अल्लाह तो मेरी हिफाजत फरमा। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना। आप अलैहिस्सलाम खुतबतुल हाजा में पढ़ा करते थे कि हमारे नफ्स में जो शुरूर हैं, जो शर है, जो बुराइयां हैं, जो सबसे पहले मुझे हिलाक करती हैं, बाद में वाले को बाद में, सबसे पहले मुझे, मेरे नफ्स का जो शर है सबसे पहले मुझे तबाह करेगा वो, अल्लाह तो उससे मुझे बचाए रख। व मिन शर्रि शैतानी व शिर्की, और शैतान, शैतान की हरकतें, शैतान की आदतें,
शैतान का शर, शैतान की अदावत, दुश्मनी वाज़ेह है, सबको मालूम है, सब सब जानते हैं, और उसकी जो दुश्मनी है वो जल्दी दिखाई नहीं देती क्योंकि हम उसको देख नहीं सकते। एक तो एक हमारे साथ ही रहता है, करीन हमेशा हमारे साथ रहता है, फिर मुख्तलिफ शयातीन उसके हथकंडे, वो हमें परेशान करने के लिए हैं, हमेशा सताने के लिए, गुमराह करने के लिए। और सबसे बड़ी गुमराही वह शिरकी कि अल्लाह की इबादत में जो वो शिर्क पैदा करने के लिए हमारे पास आएगा रियाकारी से मुतालिक किसी भी बाब में, अल्लाह तो उससे हमारी हिफाजत फरमा। वमिन शर्रि शैतानी व शरकी, शीन को फतहा से भी पढ़ा गया है तो उसका माना आता है शैतान के हथकंडे, शैतान की गुमराहियां कि कैसे फंसाता है वो, कैसे अपने जाल में ले लेता है हमको। तो फतेह के साथ वो माना है और कसरे के साथ अल्लाह सुबहानहू व तआला की इबादत में शरीक करने के माने में है। अब शैतान हमारे नफ्स के शर से और शैतान के शर से पनाह क्यों मांगा गया है, क्यों पनाह मांगने की बात कही गई है, उसका नतीजा बताया जा रहा है कि वह अन अकतरीफा अला नफ्सी सुअन, कि मैं मेरी जिंदगी को तबाह कर दूं, कैसे, गुनाहों का इर्तिकाब करके, माल के एतबार से, गुफ्तगू के एतबार से, ताल्लुकात के एतबार से, अपनी जाती मामलात के एतबार से, मैं खुद को तबाह कर दूं, खुद में बुराइयां में पैदा कर दूं, औ अजुर्रहु इला मुस्लिम, या मेरी वजह से किसी मुसलमान को तकलीफ हो, किसी इंसान को तकलीफ हो वो भी बुरी बात है, लेकिन खुसूसन एक मुसलमान को जो अल्लाह की इबादत करता है, जो अल्लाह के दीन को कबूल किया है, जो आखिरत पर ईमान रखता है, जो कुरान की तिलावत करता है, ताकत की बकदर अल्लाह की इबादत करता है, किसी तौर पर भी, हत्ता कि आप जानते हैं और आप रास्ते में जा रहे हैं तकलीफ दह चीज दूर कर देते हैं, ईमान का हिस्सा है, ईमान का हिस्सा है यकीनन, लेकिन आप जानते हैं कि जो ही अगर अगर इस नीयत से कि मुसलमान को तकलीफ ना हो उसके लिए जन्नत मिल जाती है, नहीं मामूली बात नहीं, तकरीर के हद तक, दर्स के हद तक ये चीज़ बहुत अच्छी है, लेकिन अमली ज़िंदगी में आप सोच के देखें कि मेरी तरफ से एक मुसलमान को तकलीफ ना हो, और अजुर्रहु इला मुस्लिम, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को दुआ सिखा रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं, क्योंकि शैतान नहीं चाहता है कि कुछ तो कुछ हो जाए, हम एक जगह मिलकर दावत और तबलीग का काम कर रहे हैं, हमारी ज़ुबान से, हमारे मामला से अचानक किसी को तकलीफ़ हो जाती है, फिर क्या हो जाता है, बंटवारा हो जाता है, घरेलू मसाइल होते हैं, शोहर और बीवी मुसलमान ही होते, काफिर की शादी नहीं हो सकती एक मुसलमान से, तो मुसलमान ही रहते हैं सब आपस में, लेकिन शैतान खेलता है और अजुर्रहु इला मुस्लिम, एक मुसलमान को वो भले ही बीवी हो, वो बच्चे हो, वो माँ हो, वो बाप हो, कोई ऐसे मामला हो जाते हैं कि फिर दरार आ जाता है, कितने लोग हैं कारोबार में मिलके रहते हैं फिर दरार आ जाता है, कितने दोस्त ऐसे हैं जो फिर जो दोस्ती दुश्मनी में बदल जाती है, बाजू खड़ के नमाज पढ़े रहते पढ़ते हैं लेकिन एक दूसरे के दिल नहीं मिलते हैं, क्योंकि हमारी वजह से किसी को तकलीफ हो ही रहती है, हम सब सामने वाले पर डाल करके चले, ये अच्छी बात नहीं है, उन्होंने मुझे ऐसे कहा, उन्होंने मुझे ऐसे किया, उन्होंने मुझे ये कर दिया, मेरे बारे में उन्होंने ऐसे कहा, उन्होंने मेरे साथ धोखा किया, उन्होंने ये अच्छी बात नहीं है। अबू बकर सिद्दीक ने कहा रज़ियल्लाहु, अबू बकर सिद्दीक को जो दुआ सिखलाई गई वो ये कि अन अख्तरिफ मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम का सेगा कि मैं मेरे नफ्स को मैं नुकसान पहुंचाऊं, और अजुर्रहु इला मुस्लिम, मैं किसी मुसलमान को नुकसान पहुंचाऊं, मेरी वजह से किसी को धोखा हो जाए, मेरी वजह से किसी को नुकसान हो, मेरी वजह से किसी की दिल आजारी हो, धोखे का सबब मैं बन जाऊं, किसी को परेशानी का मामला मेरी वजह से हो, ये एक बहुत अहम चीज़ है अपने तहफ़ के लिए, लेकिन हमारे जहन में, हमारे मिजाज में, हमारे दिलो दिमाग में एक ही बात घूमती रहती है, किसी से भी हम क्या बोलते हैं, नहीं उन्होंने ऐसा किया मेरे साथ, उन्होंने ऐसा कह दिया मेरे साथ, खुद को बरी करने के लिए, खुद को पाक बनाने के लिए हम जो है हर चीज़ दूसरों पर थोपते रहते हैं, जिससे इस्लाह मुमकिन नहीं है, जिससे दिल में तकवा नहीं आता है, जिसकी वजह से दिल में तवाज़ु नहीं पैदा होता है, किब्र आता है, अपने गुनाहों से माफ़ी मांगने की तौफीक नहीं मिलती है उसकी वजह से, क्यों, मैंने उसके ऊपर डाला है,
मैं खुद को कब माफ करूंगा, माफी कब मांगूंगा अल्लाह से, सामने वाले के पास कब जाऊंगा माफी मांगने के लिए, जब मुझे लगे कि मैंने गुनाह किया, गलती मुझसे हुई। सुभान अल्लाह, हम इसमें और खुद अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी को रखकर के अगर हम कुछ वाकया सुनाने चाहें तो वक्त काफी निकल जाएगा। तो इसके लिए जरूरी है कि हम खुद को, खुद की हिफाजत करने का सोचें और खुद को मुजरिम समझें अगर हमसे गलती होती है तो। सामने वाले के लिए उज्र तलाश करें, अपने ऊपर ज्यादा से ज्यादा डालने की कोशिश करें। हम कहते हैं कि नहीं, मैं ऐसे नहीं कहा था, आपने ऐसे कहा था, तो फिर बात बिगड़ जाती है। नसरुल्लाह सलामा, इसीलिए अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औ अजुर्रहु इला मुस्लिम, कि मैं मेरे गुनाहों की वजह से, मेरी जुबान, मेरी हरकतें, मेरे किसी अमल की वजह से वो चीज़ एक मुसलमान तक खींच के ले जाए और उससे नुकसान पहुंचा दे, ऐ अल्लाह मैं उससे पनाह मांगता हूँ। इस दुआ से मुतालिक इतनी बातें हैं जो सुबह शाम के हम दुआ पढ़ते हैं। इसकी बात की नशिस्तों में इंशाल्लाह कुछ और दुआएं लेकर हम पेश करेंगे आपके सामने। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सुबह शाम की जो दुआएं हैं एहतमाम से पढ़ने की तौफीक अता फरमा और उसका माना मफहूम समझ करके पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।